अगर मधुमक्खियों का सबसे बड़ा दुश्मन कोई पक्षी है तो वह है यह है क्रेस्टेड हनी बजर्ड, जिसे मधुमक्खियों और ततैयों के लार्वा खाना बेहद पसंद है। यह बिना डरे उनके छत्तों तक पहुंच जाता है। इसके सिर और चेहरे पर छोटे, सघन और मजबूत पंख होते हैं, जो कई बार डंक से कुछ हद तक सुरक्षा देते हैं। इसके अलावा इसकी आंखों पर एक सुरक्षात्मक झिल्ली होती है, जो हमला होने पर आंखों की रक्षा करती है। यही वजह है कि यह अक्सर मधुमक्खियों और ततैयों के छत्तों पर सफलतापूर्वक हमला कर उनके लार्वा और शहद का भोजन करता है। प्रकृति ने इसे सचमुच मधुमक्खियों के छत्तों का माहिर शिकारी बनाया है।